एक दिन इमली, बंटी और चुलबुल बैठे बातें कर रहे होते हैं। तभी बंटी कहता है, इमली क्या तुम्हें पता है पुरानी हवेली में चुड़ैल रहती है। इमली कहती है, अरे नहीं बंटी वहाँ कुछ भी नहीं है। बंटी इमली से कहता है, मैंने तो ये भी सुना है कि उस हवेली में जो भी जाता है वह उसे एक कुत्ता बना देती है। इमली बंटी से कहती है, चलो बंटी उस हवेली में आज जाकर देखते हैं। तभी वह तीनों चल पड़ते हैं। तीनों हवेली के पास चले जाते हैं। वहां जाकर चुलबुल और बंटी डर जाते हैं। लेकिन इमली हवेली के अंदर चली जाती है। इमली को सामने चुड़ैल मिलती है। चुड़ैल उसे एक कुत्ता बना देती है। बंटी भागा भागा वीर के पास जाता है, सारी बात वीर को बताता है। वीर हवेली में पहुंच जाता है। वह इमली को बाबा के पास लेकर जाता है। वीर बाबा से कहता है, बाबा इसे ठीक कर दो। बाबा कहता है, अगर तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देते हो तो मैं इसे ठीक कर दूंगा। बाबा इमली को ठीक कर देता है।